सब्सक्राइब करें मेरे चैनल शिप्रा जोशी को और बेल बटन पर क्लिक करें लेटेस्ट रेसिपी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ 7 तरह से चटनी बनाने की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारी पहली रेसिपी का नाम है हरे चने की चटनी। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक मिक्सर जार लेकर उसमें डालेंगे आधा कप हरे चने, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, हाफ इंच अदरक का टुकड़ा, 5 से 6 लहसुन की कलियां, 1 टेबलस्पून दही। मसालों में हम डालेंगे आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून या स्वाद के अनुसार नमक और 2 चुटकी हींग। आखिर में हम 2 टेबलस्पून पानी डालेंगे, इससे सभी चीज़ों को पीसने में आसानी होगी। अब हम जार का ढक्कन बंद करके इसे 15 से 20 सेकंड पीस लेते हैं। ठीक से पीसने के बाद हम इसे खोलकर चेक करते हैं। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट चटनी की कंसिस्टेंसी आई है। अब हम इस चटनी के लिए छौंक तैयार करेंगे। यहाँ पर मैंने गैस को मीडियम फ्लेम पर करके एक तवा रख दिया है और इसमें 1 टेबलस्पून तेल डाला है। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें आधा टीस्पून जीरा डाल देंगे। जीरे को 8 से 10 सेकंड भूनने के बाद हम गैस बंद कर देंगे। अब हम इस छौंक को जार में डालकर सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देते हैं। और ये लीजिए, हमारी पहली रेसिपी हरे चने की चटनी बनकर तैयार है। अब चलते हैं दूसरी रेसिपी की तरफ, जिसका नाम है पुदीने की मीठी चटनी। इसे बनाने के लिए हम मिक्सर जार में डालेंगे 1 कप फ्रेश पुदीना पत्ती, 1 छोटा प्याज टुकड़ों में कटा हुआ, 1 बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा इंच अदरक, 1 टीस्पून चीनी। मसालों में हम लेंगे आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून धनिया पाउडर, 1/4 टीस्पून अमचूर पाउडर, आधा टीस्पून नमक और आधे नींबू का रस। फिर हम इसमें 2 टेबलस्पून पानी डालकर जार का ढक्कन बंद कर देंगे और इसे 15 से 20 सेकंड के लिए पीस लेंगे। चलिए अब इसे खोलकर चेक करते हैं। पुदीना होने की वजह से ये चटनी बहुत ही रिच डार्क ग्रीन कलर की बनती है। और ये लीजिए, हमारी सिंपल लेकिन बहुत ही टेस्टी पुदीने की मीठी चटनी बनकर तैयार है। अब चलते हैं तीसरी रेसिपी की तरफ, जिसका नाम है कैरी या कच्चे आम की चटनी। इसे बनाने के लिए हम मिक्सर जार में डालेंगे 1 कैरी, जिसे हमने टुकड़ों में काट लिया है और इसकी गुठली हटा दी है। इसमें हम डालेंगे 1 कटी हुई हरी मिर्च, 4 से 5 लहसुन की कलियां, आधा कप पुदीना पत्ती, आधा टीस्पून सौंफ, आधा टीस्पून जीरा। मसालों में हम लेंगे आधा टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और आधा टीस्पून नमक। आखिर में हम इसमें 2 टेबलस्पून पानी मिलाकर जार का ढक्कन बंद कर देंगे और इसे 15 से 20 सेकंड के लिए पीस लेंगे। ये देखिए, पीसने के बाद ये चटनी कुछ इस तरह की दिखाई देगी। इसी के साथ हमारी कैरी की चटनी भी बनकर तैयार है। चौथी रेसिपी का नाम है टमाटर की चटनी। इसके लिए मैं मिक्सर जार में डालूंगी टुकड़ों में कटे हुए 2 टमाटर, 1 हरी मिर्च, 5 से 6 लहसुन की कलियां। मसालों में हम डालेंगे आधा टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून नमक और 2 चुटकी हींग। टमाटर में पहले से ही वाटर कंटेंट ज़्यादा होता है, इसलिए हम इसमें 1 टेबलस्पून पानी ही मिलाएंगे। इसके बाद हम जार का ढक्कन बंद करके इसे 15 से 20 सेकंड के लिए पीस लेते हैं। अब हम इसमें छौंक लगाएंगे। अगर आप चाहें तो इसे इसी तरह से कच्ची भी खा सकते हैं। छौंक के लिए मैंने गैस को मीडियम फ्लेम पर करके एक तवा रखा है और उसमें 1 टेबलस्पून तेल डाला है। तेल गरम होने के बाद हम इसमें आधा टीस्पून जीरा डाल देंगे। जीरे को 8 से 10 सेकंड भूनकर गैस बंद कर दीजिए। इस छौंक को टमाटर की चटनी में डालकर मिक्स कर देते हैं। इन सभी चटनियों में आप मसालों की क्वांटिटी अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अगर आप प्याज या लहसुन खाना पसंद नहीं करते हैं तो उसे भी स्किप कर सकते हैं। इसी के साथ हमारी टमाटर की चटनी भी बनकर तैयार है।
अगर आपको अब तक का वीडियो अच्छा लगा और कुछ सीखने को मिल रहा है तो जल्दी से इसे लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं। साथ ही इन सब में से आपकी फेवरेट चटनी कौन सी है मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। चलते हैं अगली रेसिपी की तरफ, जिसका नाम है मूंगफली की चटनी। इसे बनाने के लिए हम मिक्सर जार में डालेंगे आधा कप छीली हुई मूंगफली, 1/4 कप नारियल, 1 टेबलस्पून रोस्टेड चना, 1 बारीक कटी हुई हरी मिर्च, 1 टेबलस्पून दही। इसके अलावा मसालों में हम डालेंगे 1/4 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और आधा टीस्पून नमक। आखिर में हम इसमें 2 टेबलस्पून पानी डालकर जार का ढक्कन बंद कर देंगे और इसे 15 से 20 सेकंड के लिए अच्छे से पीस लेंगे। अगर पीसने के बाद भी चटनी गाढ़ी लग रही है तो आप थोड़ा पानी और डालकर उसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर सकते हैं। चलिए इसे खोलकर देखते हैं। अब हम इसके लिए छौंक तैयार करेंगे। यहाँ मैंने गैस को मीडियम फ्लेम पर करके एक तवा रखा है और इसमें 1 टीस्पून घी डाला है। आप चाहें तो इसकी जगह तेल भी ले सकते हैं, पर यह चटनी घी में छौंक लगाने से ज़्यादा टेस्टी बनती है। घी के गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे 1 टीस्पून राई, फिर हम इसमें डालेंगे 1 सूखी लाल मिर्च और इन्हें 8 से 10 सेकंड भूनकर गैस बंद कर देंगे। इसके बाद हम छौंक को चटनी में डाल देंगे और ये लीजिए तैयार है मूंगफली की चटनी। हमारी अगली रेसिपी का नाम है धनिया पुदीना मिक्स चटनी। इसे बनाने के लिए हम एक मिक्सर जार में डालेंगे आधा कप धनिया पत्ती और आधा कप पुदीना पत्ती। फिर हम लेंगे एक मीडियम साइज का टमाटर टुकड़ों में कटा हुआ, 6 से 7 लहसुन की कलियां, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून नमक और आधे नींबू का रस। जार का ढक्कन बंद करके इसे पीस लेते हैं। मैं इसमें मसालों के साथ पानी डालना भूल गई, जिसकी वजह से इसे पीसने में दिक्कत आ रही है। चलिए इसे बीच में खोलकर 2 टेबलस्पून पानी डाल देते हैं पहले और फिर से पीस लेते हैं। फाइनली ये कुछ इस तरह की दिखाई देगी। इसी के साथ हमारी धनिया पुदीना मिक्स चटनी भी बनकर तैयार है। अगली रेसिपी का नाम है मिर्च की चटनी। इसके लिए मैं एक मिक्सर जार में डाल रही हूँ 2 हरी मिर्च। आप इनकी जगह लाल वाली मिर्च भी ले सकते हैं। फिर हम लेंगे मीडियम साइज का आधा टमाटर, 8 से 10 लहसुन की कलियां, 1/4 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून धनिया पाउडर और आधा टीस्पून नमक। आखिर में हम इसमें 2 टेबलस्पून पानी डालकर जार का ढक्कन बंद कर देंगे और इसे 15 से 20 सेकंड के लिए पीस लेंगे। अगर आपको ये ज़्यादा तीखी लग रही है तो ऊपर से 1 टीस्पून दही डालकर इसे एक बार और पीस लीजिए। दही डालने से इसका तीखापन कम हो जाएगा। इसका टेस्ट ऐसे भी बहुत अच्छा होता है, पर अगर आप चाहें तो इसमें जीरे का छौंक लगाकर भी खा सकते हैं। अगर आप मेरी तरह स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। और ये लीजिए हमारी मिर्च की चटनी भी बनकर तैयार है। अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो इन सब में से अपनी फेवरेट चटनी की रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और फ्यूचर में ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Thank you for watching.